Assalamualaikum everyone, this is Asim from Agenist and I'm here with English for Everyone. Students, we are doing fantastic sentences pack and this is set number 7. And in today's video, we are going to do 15 very very commonly used sentences. And before we start, I just want you to subscribe my YouTube channel so that you receive notifications from our channel and you keep in touch with us. Okay, so the guidelines are here. Her sentence ko kam az kam 3 baar repeat zarur karein because repetition helps you memorize things for long term. Secondly, we have doston ke saath practice zarur kijiye, kids ke saath practice zarur kijiye, because when you practice with children, then you don't have fear making mistakes. Okay, you don't have fear of making mistakes. So just be confident and start practicing with your friends. Okay, let's have a go. And here we have the very first sentence. Mujhe nahi pata wo kahan hai. I don't know where he is. Maine use ek hafte se dekha nahi. I haven't seen him for 1 week. I haven't seen him for 1 week. For a week bhi keh sakte hain. Maine pehle kabhi nahi kiya. Maine ye pehle kabhi nahi kiya. I have never done it before. I have never done it before. Main shayad ye karun. I might do that. I might do that. Like for example, if you are in trouble and your friend is suggesting you that you should tell your parents ki aapke saath kuch problem hai, you are in trouble, you just share your problem with your parents. Simply aap keh sakte hain, yeah, I might do that, shayad main ye karun, main shayad parents ko bataun. Okay, so I might do that, you can use this sentence in that way. Nahi abhi nahi, no, not yet. एक नई मूवी आई है, ओके, आपका फ्रेंड आपसे पूछता है कि क्या आपने ये मूवी देखी है, ये बहुत ज़बरदस्त मूवी है, ओके, तो वहाँ आप कह सकते हैं, no, not yet, I'm just going to watch that movie on Sunday, or I am watching that movie on Sunday. तो चलिए शुरू करते हैं, so let's get started. जब मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ तो जस्ट सेंटेंसेस शुरू करने से पहले मैं आपको सेंटेंसेस शुरू करते हुए मैं आपको ये कह सकता हूँ कि सो लेट्स गेट स्टार्टेड, जहाँ पर मैं आपको कहता हूँ कि सो लेट्स हैव अ गो, उसी जगह पर मैं ये भी यूज़ कर सकता हूँ. सो लेट्स गेट स्टार्टेड, आप जहाँ पर कोई बात शुरू करना चाह रहे हैं, कोई कोई एक्टिविटी है जो कि स्टार्ट होने जा रही है, वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं सो लेट्स गेट स्टार्टेड. मैं चॉकलेट की बड़ी शौकीन हूँ, मैं चॉकलेट का बड़ा शौकीन हूँ. आई एम अ चॉकोहोलिक, आई एम अ चॉकोहोलिक. अगर आई एम गोना टेल यू अ पर्टिकुलर वर्ड, अल्कोहलिक. अल्कोहलिक का मतलब है कि अल्कोहल का एडिक्ट, ओके, उसे लत लगी है अल्कोहल की, उसे नशा है अल्कोहल का, ओके, वो अल्कोहल के बगैर नहीं रह सकता. अब इसी तरह से अगर कोई चॉकलेट के बगैर नहीं रह सकता, चॉकलेट बहुत मतलब उसके लिए ऐसे है, वो हर रोज खाती है, खाता है, ओके, सो ही और शी इज चॉकोहोलिक. इसी तरह से कुछ लोगों को शॉपिंग का बड़ा शौक होता है, हम उन्हें शॉपाहोलिक कह सकते हैं. तो दिस होलिक वर्ड इज वेरी ब्यूटीफुल एंड दिस वर्ड इज इनफॉर्मल. तो इनफॉर्मल वर्ड जो है वो हम बिजनेस और वर्क प्लेस पर और academics mein yani teachers ke sath aise words use nahi karte. We can use such words with friends, okay, with family members, all right, so it's okay to use such words with these people. Mujhe is bare mein thoda pata hai, I know a bit about it, I know a bit about it. For example, main agar kisi se पूछता हूँ कि आपको पता है कि कंप्यूटर की जनरेशंस का क्या मतलब है, लाइक अगर कोई कंप्यूटर है उसकी फिफ्थ जनरेशन है, सिक्स्थ जनरेशन है, तो लाइक जिससे मैंने आप पूछा है वो कह सकता है या आई नो अ बिट अबाउट इट. लाइक अगर
सेवेंथ जनरेशन है तो इसका मतलब है कि कंप्यूटर ऑलमोस्ट लेटेस्ट है. अगर एट्थ है तो इट इज टोटली लेटेस्ट जनरेशन. और लाइक फर्स्ट जनरेशन वॉज वेरी थिक एंड वेरी बिग. ओके नाउ एज फॉर एज द जनरेशन आर कंसर्न दे आर टोटली अबाउट द टेक्नोलॉजी. ओके सो आई नो अ बिट अबाउट इट. यू कैन यूज दिस सेंटेंस इन दैट वे. इंटरनेट पर तलाश कर लो. लुक इट अप ऑन इंटरनेट. सर्च इट ऑन इंटरनेट. दैट इज लाइक लिटिल कॉमन. सो यू कैन यूज दिस वन टू लुक इट अप ऑन इंटरनेट. दिस इज द बेटर एक्सप्रेशन. मैंने ये नहीं कहा कि मुझे तुम पर यकीन नहीं. आई डिडंट से आई डिडंट बिलीव यू. I didn't say I didn't believe you. मुझे कुछ काम करना है. I have got some work to do. I have got some work to do. मैं एक कप चाय लेना चाहूँगा. I would like to have a cup of tea. Cup of tea को आप कपा भी कह सकते हैं. CUPPA कपा. I would like to have a cup of tea. Okay, cup of tea. मैं 2 मिनट में तैयार हूँगा या मैं 2 मिनट में तैयार होता हूँ. लाइक फॉर एग्जाम्पल यू हैव एग्जाम्स टुडे. ओके आपका आज पेपर है और आपका फ्रेंड अब तैयार है और आप अभी सो रहे हैं. कुछ लोग होते हैं लेजी जिनको जो मतलब सोते रहते हैं हर वक्त लाइक मी. ओके सो सिंपली आपका फ्रेंड आपको उठाता है और आपको जगाता है और आप उठते ही मतलब आप कहते हैं बस मैं ये शर्ट चेंज कर लूँ एंड I'll be ready in 2 minutes. Just wait for 2 minutes, okay? And this is the way you can use this sentence. I'll be ready in 2 minutes. मैं अभी तैयार होता हूँ. मैं 2 मिनट में तैयार हो जाऊँगा. ठीक है? इस संडे हम क्या करने वाले हैं? What are we doing this Sunday? ये present continuous यानी कि जो continuous का structure है, उसको हम future plans के लिए भी use कर सकते हैं. What are we doing this Sunday? We are watching movie on this Sunday. ओके वो कंगाल हो गया है. ही हैज टर्न्ड पॉपर. कंगाल की इंग्लिश है पॉपर. सो इट्स अ गुड वर्ड टू लर्न. ओके सो इंशाल्लाह वी विल बी डूइंग मोर वीडियोस फॉर यू एंड आई जस्ट वांट यू टू लाइक दिस वीडियो एंड इफ यू हैव एनी फीडबैक यू हैव सम सजेशन फॉर अस जस्ट कमेंट बिलो. And must not forget subscribing our YouTube channel. Take care.